अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फैसल है। आज की ये वीडियो हम निसान मोको 2014 की आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये एक वैक्यूम लीक की केस स्टडी है। गाड़ी हमारे पास रूटीन मेंटेनेंस के लिए आई थी। रूटीन मेंटेनेंस में मेंटेनेंस करने से पहले हम स्कैन करते हैं, फ्यूल ट्रिम्स चेक कर लेते हैं और गाड़ी के तमाम इंडिकेटर्स देख लेते हैं कि क्या कोई आया, कोई और भी इसमें इशू तो नहीं है। अब इसमें आप देख सकते हैं कि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म ये ऑलमोस्ट 15 to 16% पे फ्लक्चुएट कर रही है। अगर आप लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म को ऐड करें तो ये 15 to 16% है। गाड़ी लीन कंडीशन में चल रही है। अब लीन कंडीशन मुख्तलिफ वजूहत की वजह से हो सकता है, जिसमें वैक्यूम लीक, एयर फ्लो सेंसर की गलत रीडिंग प्रोवाइड करना, ऑक्सीजन सेंसर, फ्यूल प्रेशर का कम होना, फ्यूल फ्लो कम होना, इंजेक्टर्स क्लॉक्ड होना और मुख्तलिफ वजूहत हो सकती हैं। इस क्लिप के दिखाने का मकसद मेरा ये है कि आप इसमें अगर आप देखें कि कैसे पीसीएम कार्ड शॉर्ट टर्म फ्यूल ट्रिम की तमाम वैल्यू लॉन्ग टर्म में शिफ्ट कर रहा है। लॉन्ग टर्म 6% थी जब मैंने गाड़ी, अब ये वीडियो स्टार्ट हुई थी, अब ये 10% होगी और शॉर्ट टर्म 4% 5% कम होता जा रहा है। पीसीएम कार्ड का मकसद है, मतलब उसका एक उसके फंक्शन है कि शॉर्ट टर्म को 0% के करीब रखना और तमाम वैल्यू लॉन्ग टर्म में शिफ्ट कर देना। अब लीन कंडीशन में एक जो सबसे बड़ा फैक्टर वैक्यूम लीक का भी होता है। उस वैक्यूम लीक को चेक करने का तरीका OBD2 स्कैनर से ये है कि आप गाड़ी के आरपीएम को 3000 या 2500 3000 पे लेके जाएं। और ये देखें 3 साढ़े 3 हज़ार पे मैंने आरपीएम ले गया। उसके बाद फ्यूल ट्रिम्स देखें क्या आपको शो कर रही हैं। फ्यूल ट्रिम्स लॉन्ग टर्म स्ट्रेट अवे 10% से 0% पे आ गई। शॉर्ट टर्म जो है वो 1 to 9% फ्लक्चुएट कर रही है। अगर मैं इसका एवरेज आउट लूँ तो 5% है। मीन्स आरपीएम रेस करने से जो टोटल 15 to 16% पॉजिटिव फ्यूल ट्रिम है वो ड्रॉप होकर 5 to 4% आ गई है, 4 to 5% हो गई है। ये एक वैक्यूम लीक की स्ट्रेट वे इंडिकेशन है कि गाड़ी में वैक्यूम लीक तो है ही। उसके बाद कि अगर मैं आपको क्लिप दिखाऊं, अब जैसे ही देखें मैं आरपीएम को लेट गो करूँगा, आरपीएम दोबारा आइडल कंडीशन में आएगा, फ्यूल ट्रिम्स दोबारा बढ़ जाएंगे। 12% लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म 4 to 3%। और उसके नेक्स्ट क्लिप जो है शाम का है, अभी तक गाड़ी को फिक्स नहीं किया था। अब गाड़ी एक ड्राइव लेके आए और ड्राइव लेने के बाद अगर आप देखेंगे लॉन्ग टर्म 15% पे लॉक हो चुकी है और शॉर्ट टर्म 0% है। मीन्स गाड़ी जो पीसीएम कार्ड ने जो 15% फ्यूल कम आ रहा है, या इसको इस तरह समझ लें कि लीन कंडीशन का मतलब है कि हवा का रेशो फ्यूल के रेशो से ज़्यादा है। तो ये 15% गाड़ी फ्यूल ज़्यादा कर रही है लॉन्ग टर्म में। अभी इसकी पीसीएम कार्ड की मेमोरी में हो गया कि जी आपने 15% फ्यूल के इंजेक्टर पल्स ज़्यादा रखने हैं। शॉर्ट टर्म 0% के आसपास फ्लक्चुएट करती रहेगी गाड़ी के बाद। हमने इसका नेक्स्ट स्टेप जो है वो वैक्यूम लीक का टेस्ट है। स्मोक मशीन लगाई और स्मोक मशीन के बाद अगर आप इस वीडियो में देख सकें, यहाँ से इनटेक मैनिफोल्ड से स्मोक निकल रही है। मीन्स कि मोस्ट प्रॉब्ली हमें उस वक्त ये स्मोक टेस्ट किया तो स्मोक टेस्ट में ये इनटेक मैनिफोल्ड से लीक तो इनटेक मैनिफोल्ड की गैस्केट ही लीक होगी। इनटेक मैनिफोल्ड खोला तो उसकी गैस्केट चेंज की और इनटेक मैनिफोल्ड खोला और उसकी गैस्केट चेंज की। और चेंज करने के बाद ड्राइव लिया। ड्राइव लेने के बाद आप ये अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लॉन्ग टर्म 0% हो गया। 0% इस वजह से भी हुआ कि गाड़ी को रीसेट किया था बैटरी का टर्मिनल निकाल के। और शॉर्ट टर्म ड्राइव लेने के बाद 0 to 1% पे फ्लक्चुएट कर रहा है। अगर ये गाड़ी फिक्स नहीं हुई होती तो शॉर्ट टर्म दोबारा ज़ीरो होता ही ड्राइव लेने के बाद, लेकिन यहाँ पे लॉन्ग टर्म 15% पे दोबारा आ जाता है या फिर दोबारा 14% 10% पे हो जाता है। गाड़ी 3 से 4 किलोमीटर के ड्राइव होने के बाद की ये वीडियो है। इशू फिक्स हुआ है और वैक्यूम लीक का जो कॉस्ट था वो भी हमने इसमें कैटर करा, उसको फिक्स किया। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।